नाभा से विधायक गुरदेव सिंह देवमान और प्रसिद्ध पंजाबी गायक मास्टर सलीम स्टेज पर इकट्ठे गाना गाते हुए नजर आए। इस दौरान विधायक देवमान ने गाना गाकर सभी को हैरान कर दिया। नाभा से हलचल के लिए राहुल खुराना की रिपोर्ट। राज्य भर में हो रही बेमौसमी बरसात ने जहां किसानों की बेटों की तरह पाली गेहूं की फसल को तहस नहस कर दिया है, तो वहीं किसानों को उम्मीद थी कि उनकी गेहूं की फसल का कुछ हिस्सा बच जाएगा, लेकिन तीसरी बारिश ने किसानों की आशाओं पर पानी फेर दिया है। गत रात्रि से नाभा में हो रही बरसात से किसान काफी परेशान हैं। किसानों ने कहा कि अब तक गेहूं बिल्कुल खत्म हो चुकी है, इसलिए सरकार किसानों का हाथ थामे। सरकार की ओर से जो मुआवजे का ऐलान किया गया है वह बहुत कम है, उसे बढ़ाया जाए। नाभा से हलचल के लिए राहुल खुराना की रिपोर्ट। नुकसान तो देखो सारी है ही, ये तो हम रब का जी मार मार प मारे रहा। असं श्री भगवंत मान जी को बेनती करते हैं, आप पहला यह गल कहते भी खिलवाड़ करते हो जिमीदार नाल, तुम कि खिलवाड़ नहीं कर रहे। 15,000 रुपया फुल कहना भी जी 75 तो 100 मर गई 15,000 रुपया देवे। 15,000 नूं तां इह बीजी भी नहीं जाती, खर्चा भी नहीं पूरा होंदा। रब तां जिहड़ा उ ही नन्ना पहलां आपदियां वीडियो ऑन करके देखे भी तुसीं की कह रहे थे, अज आप सरकार चों आप हुण खिलवाड़ नहीं कर रहे, प्योर खिलवाड़ कर रहे ने किसानां नाल। संतुष्ट नहीं हैगे तुसीं? बिल्कुल संतुष्ट नहीं हैगे। संतुष्ट वाले दसो असीं की उह दे दो जी, कहिंदा जिहड़ी 100% मर गई 75 तो 100 वाली उहनूं 15,000 रुपया, जिहड़े 33 तो 75 आ ਉਹਨੂੰ 67,000 रुपया। ਦੱਸੋ 67,000 ਰੁਪਏ ਤਾਂ ਸਪਰੇਅ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਇੱਕ, ਜਿਹੜਾ ਬੀ ਪਾਇਆ ਰੇ ਪਾਇਆ ਹੋਰ ਉਹ ਕਿੱਥੋਂ ਆ। ਤੀਜੀ ਬਾਰਿਸ਼ ਕੋਈ ਹੈਗੀ ਆਸ ਵੀ ਮਾੜੀ ਮੋਟੀ? ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਆਸ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ। ਹੁਣ ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਜੇ ਨਿਕਲਦੀ ਨਹੀਂ ਉਹਨੂੰ ਦੇਵਾਂਗੇ, ਜਿਹੜੀ ਡਿੱਗੀ ਉਹਨੂੰ ਤਾਂ ਦਿੰਦੇ ਨਹੀਂ, ਜਿਹੜੀ ਡਿੱਗੀ ਕਣਕ ਉਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਕੁਛ ਦਿੰਦੇ। ਹੋਰ ਕਾਹਦੀ ਖਰਾਬੀਆਂ ਕਰਾ ਰਹੇ ਹੋ? ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਵੀ ਸਾਡੇ ਪਿੰਡ 'ਚੋਂ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ 5 ਕਿੱਲਿਆਂ ਦੀ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਹੋਣੀ। ਜਿਹੜਾ ਨੁਕਸਾਨ ਆ ਡਿੱਗੀ, ਹਜੇ ਕੀ ਗਾਹਾਂ ਕੀ ਪਤਾ ਵੀ ਕੀ ਆਊਗਾ, ਹਜੇ ਗਾਹਾਂ ਵੀ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਅੱਜ ਦਾ ਵੀ ਭਾਰੀ ਮੀਂਹ ਦੱਸਿਆ ਹੋਇਆ, ਬਹੁਤ ਮੀਂਹ ਦੱਸਿਆ ਹੋਇਆ ਜੀ ਅੱਜ ਦਾ ਵੀ। ਅੱਜ ਤਾਂ ਜਮੀ ਆਹ ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਆਹ ਤਾਂ ਨਸ਼ਟ ਹੋ ਜਾਣੀ ਆ, ਇਹਨੂੰ ਕਹਿਣਗੇ ਤਾਂ ਬੜਾਈ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦੇ ਪੱਲੇ ਪੈਂਦੀ ਹੈਗੀ। ਹੁਣ ਕੀ ਮੰਗ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ? ਅਸੀਂ ਮੰਗ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਤੋਂ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਤੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਬੋਲਦਾ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੂਰ ਕਰ। ਉਹ ਤਾਂ ਅਕਾਲੀ ਕਾਂਗਰਸ ਵੀ ਕਰਦੇ ਤੇ ਇਹੀ ਕੁਛ, ਕਹਿੰਦੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਦੇਵਾਂਗੇ ਦੇਵਾਂਗੇ। ਹੁਣ ਤਾਂ ਇੰਨੇ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਦਿੱਤਾ? 15,000 ਰੁਪਇਆ, ਜਿਹੜਾ ਕਹਿੰਦਾ 75 ਤੋਂ 100 ਮਰਿਆ। ਫਿਰ ਜੋ ਉੱਥੇ ਪਟਵਾਰੀ ਕਰਨ ਕੋ ਉਹਦੇ ਮਗਰ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨਾਂ ਲੈ ਕੇ ਮੌਕਾ ਦੇ ਕੇ ਆਉਣਾ ਕਦੋਂ? ਕਹਿੰਦੇ 2 ਹਫ਼ਤਿਆਂ 'ਚ ਦੇ ਦਾਂਗੇ। 2 ਹਫ਼ਤੇ ਦਿਓਗੇ ਕੀ? ਇਹਦਾ ਵੀ 15,000 ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਜੀ ਨੂੰ ਕਹੋ ਵੀ ਆਪਦੇ ਵੀ ਖੇਤ ਨੇ ਵੀ 15,000 'ਚ ਖਰਚਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿੱਲੇ ਦਾ, ਪੜਦੀ ਹੈ ਕਣਕ? ਬਸ ਅਸੀਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਕਾਂਗਰਸ ਅਕਾਲੀ ਵਾਲਾ ਖਿਲਵਾੜ ਨਾ ਕਰੋ। ਤੁਸੀਂ ਜੇ ਸਰਕਾਰ ਬਣਾਈ ਆ ਤਾਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣ। ਠੇਕੇ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਤਾਂ ਠੇਕਾ ਤੂੰ ਤਾਂ ਲਈ ਬੈਠੇ ਨੇ ਜੀ, ਉਹ ਤਾਂ ਦੇ ਤਾ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਅਜੇ ਮੂਰਲਾ ਖਰਚਾ ਹੋਇਆ ਹੋਇਆ ਤੇ ਕੁਛ ਹੋਰ ਆਪਣੀਆਂ ਘਰ ਦੀਆਂ ਕਬੀਲਦਾਰੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਉਹ ਤਾਂ ਹੁਣ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਪੱਲੇ ਪੈਣਾ ਜੀ ਸਾਰਾ ਕੁਛ। ਇਹ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਕਿਹਾ ਗਰਦਾਵਰੀ ਕਰਨ ਦੇ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਫਿਰ ਹੁਣ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਤਾਂ ਕਾਫੀ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋ ਗਿਆ, ਜਿਹੜਾ ਅਜੇ ਬਾਰਿਸ਼ ਦਾ ਹਟੇ ਨਹੀਂ, ਬਾਰਿਸ਼ ਹੁਣ ਵੀ ਪੈ ਰਹੀ ਆ ਜੀ। ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਕੀ ਆ ਜੀ, ਕੀ ਦੇਣਗੇ? 5-7 ਹਜ਼ਾਰ ਰੁਪਇਆ ਦੇਣਗੇ ਜੀ। ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਇੰਨੇ ਖਰਚੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਬਣ ਲੱਗਿਆ, ਉਹਦੇ 'ਚ 5-7 ਹਜ਼ਾਰ ਰੁਪਇਆ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਵੀ ਦੇਵਾਂਗੇ ਅਸੀਂ ਕਿੱਲੇ ਕੁੱਲੇ ਦਾ ਜਿਵੇਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬਣਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਤਾਂ ਹੁਣ ਟੋਟਲੀ ਸੁੱਕ ਚੁੱਕੀ ਨਾ ਜੀ, ਵੀ ਜਦੋਂ ਤੂੜੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪੱਲੇ ਪੈਣੀ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਚੱਲ ਤੂੜੀ ਵੀ ਪੱਲੇ ਪੈ ਜਾਂਦੀ, ਜਦੋਂ ਲਾਣੇ ਸੁੱਕ ਗਏ ਜੀ ਨਾ ਤੂੜੀ ਹੋਣੀ ਆ, ਦਾਣੇ ਤਾਂ ਨਿਕਲਣੇ ਕਿੱਥੋਂ ਨੇ। ਕਿੰਨੀ ਜ਼ਮੀਨ ਆ ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਈ ਫਸਲ? ਇਹ ਉਰੇ 9 ਕਿੱਲੇ ਨੇ ਜੀ, ਸਾਰੀ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਈ। ਹਾਂ ਡਿੱਗੀ ਪਈ ਆ ਜੀ ਸਾਰੇ, ਆਹ ਸੁੱਕ ਰਿਹਾ ਜੀ ਖੇਤ, ਇਹ ਤਾਂ ਸੁੱਕੇ ਰਿਹਾ ਜੀ। ਹੁਣ ਇਹ ਦਾਣਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਹੀਂ ਵਰਤਣ ਜੋ? ਨਹੀਂ ਜੀ, ਦਾਣਾ ਤਾਂ ਜਮੀ ਸੁੱਕ ਗਿਆ ਜੀ, ਇਹ ਤਾਂ ਖਤਮ ਆ ਜੀ, ਲਾਣੇ ਖਤਮ ਹੈ ਤਾਂ। ਹਾਂ ਬਾਕੀ ਫਸਲਾਂ ਹਰੀਆਂ ਪਈਆਂ ਨੇ, ਇਹ ਤਾਂ ਦੇਖੋ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੀ ਸੁੱਕ ਰਹੀ ਆ, ਜੜ ਸੁੱਕ ਗਈ, ਜੜ ਸੁੱਕ ਗਈ, ਥੱਲੇ ਪਾਣੀ ਪੈਂਦਾ, ਉੱਤੋਂ ਫੇਰ ਬਰਸਾਤ ਹੋ ਰਹੀ ਆ ਜੀ, ਅੱਜ ਫੇਰ ਹੋ ਰਹੀ ਆ, ਰਾਤ ਹੋਈ ਆ। ਜਿਹੜੀ ਦਾਣੇ ਦੀ ਕੁਆਲਿਟੀ ਉਹ ਫਿਰ ਕੀ ਮਾਝੂ ਦਾਣਾ ਹੋਵੇ? ਉਹ ਤਾਂ ਜਮੀ ਬਰੀਕ ਹੋਏ ਪੈ ਗਿਆ ਜੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ।
ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਜਮੀ ਬਰੀਕ ਪੈ ਗਿਆ, ਉਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਆੜਤੀਆਂ ਦਾ ਝਾੜਨਾ ਜਾਂ ਉਹਦਾ ਥੱਲੇ ਕੱਢ ਦੇਣਾ ਤਾਂ ਤਾਂ ਆਉਣੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਜੀ ਉਹ। ਦੇਖੋ ਜੀ ਝਾੜ ਤਾਂ ਹੁਣ ਤੀਜੀ ਬਾਰਿਸ਼ ਨਾਲ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ, ਜਿੱਥੇ ਪਾਣੀ ਕਣਕਾਂ 'ਚ ਖੜ ਗਿਆ ਉਹ ਤਾਂ ਖਤਮ ਇਹਨੇ ਜੀ। ਬਾਕੀ 70,000 ਨੂੰ ਠੇਕੇ 'ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਕਿਸਾਨ ਨੂੰ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਰਹੀ ਆ 12-13-14,000, ਕੀ ਬਣੂਗਾ ਉਹ? ਜਿਹੜੇ ਠੇਕੇ ਵਾਲੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਕੁਛ ਵਧਾਉਣ, ਸਾਡੇ ਤਾਂ ਤੂੜੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪੱਲੇ ਪੈਂਦੀ। ਆਹ ਤੀਜੀ ਬਾਰਿਸ਼ ਫੇਰ ਹੋ ਰਹੀ ਆ, ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਖਿਆਲ ਵਢਾਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ। ਆਹ ਜਿੱਥੇ 2-4 ਫੁੱਟ ਡੂੰਘੇ ਖੇਤ ਨੇ, ਕਹਿੰਦਾ ਉੱਥੇ ਤਾਂ ਮਸ਼ੀਨ ਮੁੜ ਕੇ ਵੜਨੀ ਉਹਨੇ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੇ ਸੁੱਕੂਗੀ ਜੀ, ਨਾ ਉਹਦੀ ਤੂੜੀ ਨਾ ਉਹਦੀ ਕਣਕ, ਕਿਸਾਨ ਆਪੇ ਮਾਰਿਆ ਜਾਊ ਇਹਦੇ। ਹੁਣ ਅੱਜ ਤੋਂ ਇਹਨੇ 20 ਦਿਨਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ 10 ਦਿਨਾਂ ਨੂੰ ਵੱਢੇ ਜਾਣਾ, ਅਤੇ ਆਹ ਬਾਰਿਸ਼ ਕੱਢ ਕੇ ਹੋ ਗਈ, 20 ਦਿਨ ਤਾਂ ਇਹੋ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਸੁੱਕਦਾ। ਵੱਢਾਂਗੇ ਇਹਨੂੰ ਕਿੱਥੋਂ ਤਾਂ ਲਿਜਾਂਦੇ, ਦਾਣਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲਿਜਾ ਸਕਦੇ ਇਹ 'ਚੋਂ ਤਾਂ ਅਸੀਂ। ਆਹ ਸਾਰਾ ਮਾਜੂ ਪੈ ਗਿਆ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਬਾਕੀ ਆ, ਹੁਣ ਇਹਨੇ ਝੜਨ 'ਤੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੈ ਜੀ, ਇਹ ਗਲ ਕੇ ਥੱਲੇ ਡਿੱਗਣਾ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਸਾਰਾ, ਇਹਨੇ ਸਾਰੇ ਨੇ ਹਰਾ ਆਉਣਾ ਬੱਲੀ 'ਚ, ਬੱਲੀ 'ਚ ਹਰਾ ਹੋਊ ਜੀ ਇਹ ਦਾਣਾ। ਬਾਰਿਸ਼ ਉੱਤੋਂ ਹਟ ਨਹੀਂ ਰਹੀ ਹੈ ਜੀ, ਬੱਦਲਬਾਜ਼ੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਮੌਸਮ ਖਰਾਬ ਹੈ, ਪੂਰਾ ਚੱਲਦਾ ਰਹਿੰਦਾ, ਸਿਰੇ 'ਤੇ ਐਂਡ 'ਤੇ ਆ ਕੇ ਐਨ ਕਿਸਾਨਾਂ 'ਤੇ ਮਾਰ ਫੁੱਲ ਪਈ ਹੈ ਜੀ। ਹੁਣ ਜੇ ਗੌਰਮੈਂਟ ਹੈ ਦੇਖੋ ਸੋਚ ਕੇ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਤਾਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਕਰੇ। ਡਿੱਗਿਆ ਹੁਣ ਡਿੱਗਿਆ ਉਹ ਵੀ ਤਾਂ ਘੱਟ ਹੈ, 50% 'ਤੇ ਹੁਣ 25-30% ਪੱਲੇ ਕਿਸਾਨ 'ਤੇ ਪੈਂਦਾ, ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਕੁਛ ਮੁਆਵਜ਼ਾ ਤਾਂ ਦੇਵੇ, ਰੇਹ ਜੋਗਾ ਤੇਲ ਜੋਗਾ ਕੁਛ ਤਾਂ ਕਰੇ, ਨਾ ਤੂੜੀ ਨਾ ਕਣਕ, ਵੀ ਕੁਛ ਤਾਂ ਦੇਵੇ। ਹੁਣ ਜਿਹੜੀਆਂ ਡਿੱਗੀਆਂ ਜੀ ਉਹ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਆਹ ਤਾਂ ਦੇਣਾ ਨਹੀਂ ਜੀ, ਵੀ ਦੇਣਾ ਕਿ ਉਹਨੇ ਜੀ ਗਲਤਾ ਘੁੱਟਿਆ ਪਿਆ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ ਪਹਿਲੇ ਹੀ, ਵੀ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਤਾਂ ਜੋੜ ਡਿੱਗੀਆਂ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਜਿਹਦੀ ਆ, ਚਲੋ ਆਹ ਮਰ ਗਈ ਇਹਦਾ ਖਾਤਮੇ ਆ, ਇਹਦਾ ਤਾਂ ਬਣਦਾ ਹੀ ਬਣਦਾ ਫੁੱਲ, ਵੀ ਦੇਵੋ ਅਗਲਾ। ਹੁਣ ਕਿਸਾਨ ਫਿਰ ਖੁਦਕਸ਼ੀ ਕਰੂਗੇ, ਹੋਰ ਤਾਂ ਪੱਲੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੁਛ ਰਹਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਤੋਂ ਬਗੈਰ, ਜਾਂ ਸਾਡੀ ਫਸਲ ਦੇ ਮਰਦੇ ਦੇਖੀ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੀ, ਜਦ ਵਿੱਚ ਖੜਦੇ ਆ ਵੀ ਦੇਖੀਏ ਵੀ ਕਿਵੇਂ, ਜਾਂ ਖਤਮ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਹਰੀ ਹੋ ਰਹੀ ਆ ਬੱਲੀਆਂ 'ਚ। ਹੁਣ ਅੱਜ ਬਾਰਿਸ਼ ਹੋ ਗਈ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਓ ਜੇ 2 ਦਿਨ ਰਹਿ ਗਏ ਬੱਲੀਆਂ 'ਚ ਤੂਈਆਂ ਕੱਢੂਗੀ, ਇਹ ਪਹਿਲੇ ਇਹ ਤਾਂ ਕਾਲੀ ਹੋਈ ਪਈ ਆ। सुल्तानपुर लोधी में समूह आड़तियों की ओर से हल्का इंचार्ज सज्जन सिंह चीमा के साथ इलेक्ट्रॉनिक कंडों के संबंध में एक मीटिंग की गई। इस मीटिंग में समूह आड़तियों ने हल्का इंचार्ज को अपनी मुश्किलों से अवगत करवाया और मैनुअल कंडों व इलेक्ट्रॉनिक कंडों के बीच जो फर्क है उस बारे में विस्तार पूर्वक समझाया। इस दौरान आड़तियों के वफद की ओर से अपनी मांगों संबंधी हल्का इंचार्ज को एक मांग पत्र भी सौंपा गया। इस अवसर पर आम आदमी पार्टी के सुल्तानपुर लोधी क्षेत्र के इंचार्ज सज्जन सिंह चीमा ने कहा कि आड़तियों की जो भी मांगे हैं उन्हें सरकार तक पहुंचाकर उन्हें आ रही मुश्किलों का हल जल्द किया जाएगा। जदों भी मंडी च फसल आती है तो उन्होंने चुकना जी लिफ्टिंग करनी है, प्लस उन्होंने पैसे किसानों के पाने ने, कहता मतलब सुचारू ढंग करने वास्ते गाँव इंतजाम करते। सो अज की मीटिंग के समस्यावान पूछिया ने भी की समस्या आ सकती है, की जरूरत थोड़िया आड़ती साहबान गल की है, ता कि किसानों उन्होंने फसल का सही रेट मिले तो उन्होंने खजलखुआरी ना हो। सो इस संबंध के अज मीटिंग हुई है। सो इन्होंने दसिया क्योंकि बेमौसमी जी बरसात हुई है और काफ़ी नुकसान होया फसलों का, वो कट्टा आने की संभावना है, प्लस वह कलर नहीं ठीक, तो उस बारे विचार किया तो सरकार के नोटिस लियावे असी कि इस बार जी कणक है वेद मिट्टी भी आ सकती है, वह रंग भी सही नहीं हो सकता। सो इस करके किसानों इदा कोई दिक्कत ना आए। प्लस एक होर समस्या है, इस बार सरकार ने कहा भी कंप्यूटर वाले कंडे जड़े ने रखे जाएंगे मंडिया के। सो इन्होंने दसिया कि उन्होंने वो काफ़ी प्रॉब्लम आ सकती है, वो इन्ने एकूरेट नहीं हो। सो मैं वो भी सरकार के ध्यान के लियावगा भी आ विचार ने आड़तियों के, वह हल इदा असी सुजैस करा भी रेंडमली असी चैक करा वो कंडे जड़े ने, क्योंकि वह कहते आउटडोर वास्ते कंडे नहीं वरते जा सकते, उस एकूरेसी नहीं होंगी। असी जिहड़ा उन्हां नूं इनडोर रखा के अज सहमति हुई है भी ये तरीका सुजैसट करांगे असी कि उन्हां नूं इनडोर रख के पूरा, तो दूजे कंडे भी रखणगे तो रेंडमली चैक करके उस कंडियां दे उत्ते ते वो सही तलाई हो रही है, किसानां नूं किसे तरह का कोई शक शुबा ना होवे, कोई आड़ती इहो जिहा कम ना करे कि वध तोड़ लवे। सो इस करके असी वह भी इंतजाम जिहड़ा वो सोच लिया, सरकार नूं जिहड़ा इन्हां दीआं जो तकलीफां ने वो मैं मुख्यमंत्री साहब दे ध्यान दे विच लिया के हल करा। बिल्कुल, अज दा मुख्यमंत्री सीगा जिहड़े ए इलैक्ट्रॉनिक कंडे जिहड़े हैगे आ ते मंडियां दे विच लागू करन बारे जो पंजाब सरकार जिहड़ी हैगी फैसला लै रही है, असीं उहदे विरोध विच अज अपने हलका इंचार्ज सरदार सज्जन सिंह चीमा जी नूं इक मेमोरेंडम दित्ता वा, अते इन्हां कंडियां दे जिहड़े दुरप्रभाव होणे आ मंडियां दे विच
उन्होंने बारे भी भली भांत जानू कराया वा कि उन्होंने विश्वास दवाया वा कि असी अज चेयरमैन साहब मंडी बोर्ड जिहड़े हैगे उन्होंने गल करके ये जिस तरह भी मसला जिहड़ा हैगा वा ये हल कराया जाऊ। की आश्वासन दवाया? आश्वासन यही दवाया भी उन्होंने साड़ियां जिहड़ियां असी मुश्किलां जो दसियां हैगियां भी इस कंडे लगाउण दे नाल जो भी मुश्किलां आउणियां वा उन्होंने बारे जो जाणू कराया तो उन्होंने भी साढ़े नाल ये सहमति प्रगट की है कि जे वो आड़तियों वालों जो कहा जा रहा वा वो बिल्कुल सही है। असी उन्होंने भी विश्वास दवाया वा अपनी एसोसीएशन वालों कि तुसी जिहड़े डिजिटल कंडे हैगे इलैक्ट्रॉनिक कंडे हैगे मंडी दे विच इनडोर जो शैड थले चार पाँच रख दिओ दो तीन मार्केट कमेटी दे विच रख दिओ जे इस भी जिमीदार नूं कोई शक है अपनी जिनस बारे जां भरां बारे तो वो जिहड़ा हैगा वा असी उन्हूं लेबर प्रोवाइड करांगे। असी लेबर प्रोवाइड करके असी उत्थों बोरी चुकवा के उन्हूं जिथे भी वो कंडे जिहड़े इलैक्ट्रॉनिक कंडे उन्होंने फिट किए होणगे मार्केट कमेटी ने उत्थे जाके उहदी तसल्ली करवावांगे। इस तों इलावा कोई होर भी मंगां रही है? हाँ, साडियां होर भी काफ़ी मंगां हन उन्हां बारे असी जल्दी मेमोरेंडम जिहड़ा बना के सोम या मंगलवार को देवांगे। उहदे विच मेन हैगी है जिहड़ी कि मार्केट कमेटी मंडी बोर्ड के एक्ट के मुताबिक जिहड़ी साडी आड़त आ 2.5% है जबकि सानू 2% मिल रही है। तो आने बारे कणक वाले सीजन बारे भी असी उन्होंने जाणू करवा दिता है कि आने वाला कणक का सीजन जिहड़ा वा उहदे विच मिट्टी डस्ट दाणा छोटा काला मतलब काफ़ी जिहड़ी जो उन्होंने मकदार बनाई हुई है कणक खरीदण दी वो तो काफ़ी उल्ट होने वाली है। सो असी उन्होंने अज ही भी ये दसिया है कि पंजाब सरकार नाल गल की जाए और पंजाब सरकार जिहड़ी हैगी सेंटर दे नाल गल करके जिहड़ी इहदे विच कणक दी खरीद दे विच जो हैगी आ और रिलैक्सेशन दी जाए। पंजाब सरकार की ओर से गेहूं की सरकारी खरीद हर वर्ष की तरह इस वर्ष भी अप्रैल माह की 1 तारीख से शुरू होने जा रही है। मंडियों में गेहूं की आमद को लेकर मंडी बोर्ड और मार्केट कमेटी के अधिकारियों की ओर से प्रबंध शुरू कर दिए गए हैं। इसी के तहत कपूरथला की दाना मंडी में भी गेहूं की खरीद संबंधी पुख्ता प्रबंध कर लिए गए हैं। इन प्रबंधों संबंधी जानकारी देते हुए कपूरथला मार्केट कमेटी के सचिव ने बताया कि सभी प्रबंध पूरी तरह से पूर्ण कर लिए गए हैं और इस बार खरीद के दौरान किसानों की किसी भी प्रकार की मुश्किल का सामना नहीं करना पड़ेगा। शहीद बाबू लाभ सिंह नगर गली नंबर 6 जालंधर में पूनम सूरी के निवास स्थान पर श्री राम नवमी के उपलक्ष्य में संकीर्तन का आयोजन किया गया जिसमें महिला संकीर्तन मंडली ने प्रभु श्री राम जी की महिमा का गुणगान कर उपस्थित भक्तों को झूमने पर विवश कर दिया। इस मौके पर ज्योति चड्डा, पीयूष चड्डा, कृष्णा चड्डा और आचार्य इंद्र देव बबलू पंडित जी ने विशेष रूप से उपस्थित होकर माथा टेक आशीर्वाद प्राप्त किया। इस दौरान ज्योति चड्डा ने आए हुए सभी मेहमानों को माँ की चुनरी देकर सम्मानित भी किया। इस मौके पर विशाल सूरी, रितु सूरी, लाडीवत्स सहित असंख्य भक्तजन भी मौजूद रहे। अंत में भव्य भंडारे का भी आयोजन किया गया। जालंधर से हलचल के लिए कैमरामैन सुरेंद्र बाबा की रिपोर्ट। Oh,
अमृतसर के बड़ा रघुनाथ मंदिर में श्री रामनवमी का त्यौहार और महाराजा अग्रसेन जयंती बड़ी ही धूमधाम से मनाई गई। इस अवसर पर धार्मिक समागम का आयोजन किया गया, जिसमें प्रभु श्री राम परिवार हनुमान जी की सुंदर झांकियां प्रस्तुत की गई। इस अवसर पर प्रधान सुनील गुप्ता ने कहा कि हम सबको भगवान श्री राम जी का सिमरन करना चाहिए और प्रभु श्री राम जी द्वारा दिखाए गए मार्ग पर चलना चाहिए। अमृतसर से हलचल के लिए सुनील खोसला की रिपोर्ट। अज महाराजा अग्रसेन चौक पुहारा के श्री मारवाड़ पंचायती बड़ा मंदिर के श्री रामनवमी का प्रोग्राम बड़ी श्रद्धा से उल्लास न मनाया जा रहा है। इस पहले सब तो पहले संकीर्तन होया जी। संकीर्तन तो बाद नटखट सेवा दल के कलाकार ने अपने झांकियां प्रस्तुत की, जिस राम जी के जीवनी के बारे प्रस्तुत किया गया जी। संदेश सब जने मिलजुल के रहन जी, सब जने ठाकुर जी का नाम जपन राम सिमरन और सेवा दे विच ही पूरा ध्यान देना चाहिए। सिमरन सेवा ते सत्संग यह कहा जाता कि यह जिंदगी जो जिंदगी मिली है बंदे नूं वह ऐसे तीन चीज़ों वास्ते मिली है, जो जिंदगी नूं इस चीज़ से उपयोग करना चाहिए। माँ बंगला मुखी धाम नजदीक लम्मा पिंड चौक हुशियारपुर रोड पर स्थित गुलमोहर सिटी में धाम के संस्थापक एवं संचालक नवजीत भारद्वाज की अध्यक्षता में साप्ताहिक माँ बंगला मुखी हवन यज्ञ करवाया गया, जिसमें सबसे पहले ब्राह्मणों द्वारा नवग्रह पंचोपचार षोडशोपचार गौरी गणेश कुंभ पूजन माँ बंगला मुखी जी के निमित्त मंत्र माला जाप कर मुख्य यजमानों से सपरिवार पूजा अर्चना उपरांत हवन यज्ञ में आहूतियाँ डलवाई। वही इस यज्ञ में उपस्थित माँ भक्तों को आहूतियां डलवाने के बाद नवजीत भारद्वाज ने अपने विचार व्यक्त करते हुए अध्यात्म का परिचय दिया। वहीं उन्होंने सभी राम भक्तों को मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम जी के जन्म उत्सव पर बधाई दी और कहा कि समय रहते राम का नाम लो, वरना उम्र बीत जाने के बाद जब बुढ़ापा आ जाता है तो उस समय शरीर काम नहीं करता, इसलिए जवानी में ही भगवान का भजन कर लें और तीर्थाटन भी जवानी में ही कर लेना चाहिए। इस दौरान कंजक पूजन कर नौवीं अष्टमी मनाई गई। तो वहीं इस अवसर पर श्वेता भारद्वाज, पूनम प्रभाकर, मोनिका कपूर, नीरज कपूर, श्रीकंठ जज हरिशंकर शर्मा, संजीव सौंधी, बलजिंदर सिंह, रविंद्र बांसल, प्रिंस कुंडल, अनिल चड्डा, रोहित भाटिया, गौरव कोहली, अमरेंद्र कुमार शर्मा, राजेंद्र कत्याल, राकेश प्रभाकर, बलवंत बाला, मुनीश शर्मा, सुरेंद्र शर्मा, रोहित बहल, एडवोकेट राजकुमार, मोहित बहल, अशोक शर्मा, विक्रांत शर्मा, गोपाल मालपानी, राघव चड्डा, समीर कपूर, अश्विनी शर्मा, मोनिका बहल, संजीव शर्मा, मुकेश चौधरी, अमरेंद्र सिंह, संजीव सांवरिया, यज्ञदत्त, रॉकी बाबा जोशी, पंकज, करण वर्मा, राजेश महाजन, मानव शर्मा, राजीव, दिशांत शर्मा, अशोक शर्मा, राकेश ठाकुर, बलदेव सिंह, अभिलक्ष्य चुग, लक्की बाबा खन्ना, सुनील जग्गी, प्रिंस पंकज, प्रवीण सहित भारी संख्या में श्रद्धालु मौजूद रहे। वहीं आरती उपरांत प्रसाद रूपी लंगर भंडारे का भी आयोजन किया गया। जालंधर से हलचल के लिए कैमरामैन सुरेंद्र बाबा की रिपोर्ट। अब अंत में हलचल की गतिविधियों पर एक नजर फिर से। चाकोट डंडोवाल रोड पर गत रात्रि एक मोटरसाइकिल की ट्रैक्टर ट्राली से हुई भीषण टक्कर, 3 नौजवानों की हुई मौत। कपूरथला सेंट्रल जेल में से तलाशी के दौरान 6 मोबाइल फोन, 4 सिम कार्ड और बैटरियां इत्यादि हुई बरामद, पुलिस ने मामला किया दर्ज।
जालंधर नगर निगम की बिल्डिंग ब्रांच की टीम ने गांव नंगलशामा में अवैध कॉलोनी पर की कार्रवाई, इमारतों को किया ध्वस्त। इसके साथ ही अब तक की गतिविधियां समाप्त होती हैं और ताजा जानकारी के लिए देखते रहिए हलचल।